मु प्रणति। ए चैनल रो समस्त संवाद गुड़िक तथ्य भित्तिक और सत्य उपर आधारित। तेणु ए चैनल को आपण देखंतु, लाइक शेयर सब्सक्राइब। पानी निष्कासन न हेबारु 200 परिवार हंतसंत। छात्र छात्री पाठ पढ़ारे लागिछि डोरी। बीजेडी सरकार समय रे दाबी करी निराश होइथिले ग्रामवासी। होई पारि नथिला पानी निष्कासन। राज्य रे बीजेपी सरकार को भरोसा करी एबे पानी निष्कासन पई दाबी करिसंती ग्रामवासी। लघुचाप जनित लगान वर्षारे पानी निष्कासन न हेबारु रास्ता उपरे दीर्घ दिन धरी जमी रहिछि वर्षा जल। भोगराई ब्लॉक रो कमरता पंचायत रो कमरता गाँ 8 नंबर वार्ड रो 200 परिवार बुड़ी जाइथिबा एही रास्ता उपरे निर्भर करी हाट बजार करिबा, छात्र छात्री माने विद्यालय को जीवा आसिबा करिबा और हॉस्पिटल को जाइथांती। मात्र वर्षा पानी जमी रहिबारु स्कूल पिला साइकेल रे यातायात बेले दुर्घटनार शिकार होई सेमानक स्कूल ड्रेस सहित बही बस्तानी भिजी जिबारु विद्यालय को जाई न पारि घर को फेरुछंती। दीर्घ दिन धरी रास्ता उपरे पानी जमी रहितिबारु छात्र छात्री मानक स्कूल जिबारे व्याघात सृष्टि होची। फलरे पिलांक पाठ पढ़ारे डोरी लागिची। केवल एतिके समस्या नुहे, दूषित पानी रे लोके बारंबार हंतसंत होई यातायात करुथुबारु जलवाहित रोग सहित विभिन्न प्रकार चर्म रोग देखादेलानी। रास्ता रे जमी रहितिबा पानी निष्कासन पई ग्रामवासी और छात्र छात्री बारंबार दाबी करि आसुछंती। पूर्वरु राज्य रे दीर्घ 24 वर्ष धरी शासन करथुवा बीजेडी सरकार समय रे ग्रामवासी सरपंच ठारू आरंभ करी बीडीओ एवं तहसीलदार पर्यंत बारंबार अभियोग करी निराश होई पड़िथिले ही केवल प्रतिश्रुति मिलिथिला, हेले आज पर्यंत पानी निष्कासन होई पारि नाही। एबे राज्य रे 14 मास धरी नुआ बीजेपी सरकार को उपरे आशा भरोसा और विश्वास रखिचंती। सरकार और प्रशासन तुरंत पानी निष्कासन करने को ग्रामवासी राधारंजन दास, संग्राम दास, गिरिबाला दास, गौरीशंकर दास, माधुरी सुर, बृंदावती दास, रीनाराणी सुर, अनुराधा सी, बणिया दे, विजय दास, बाबू साहू, कालिया दे प्रमुख साधारण रे दाबी करिसंती। बालेश्वर जिला भोगराई आम प्रतिनिधि भगवान चंद्र बेहेरा रिपोर्ट, सत्य संधान।